अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, आदाब। मैं हूं रहीमुद्दीन शाह, फिरोज़ आलम, गोट फार्म, गोपालगंज, बिहार से। आज मैं आपको एक छोटी सी जानकारी लेके आया हूं। बकरियों में ईटी का वैक्सीन कैसे लगाए जाते हैं, ईटी और ईटी बूस्टर किस कंडीशन में बकरियों को लगाया जाता है, आज मैं आपको पूरी जानकारी मैं दूंगा। अरे घेरा मैं कुछ देर पहले आपको बताया था ईटी वैक्सीन और ईटी बूस्टर वैक्सीन बकरियों को कैसे लगाते हैं। ईटी वैक्सीन बकरियों को 2 ml चमड़े में लगाया जाता है और ईटी बूस्टर ठीक 15 दिन पर बकरियों को 2 ml चमड़े में लगा दिए जाते हैं। ये वैक्सीन लगाने से बकरियों को कई बीमारियों से बचाता है, जैसे बकरियों के आंतों में जहर होना, आफरा और पेट फूल जाता है, इससे ईटी बीमारी से ग्रसित हो जाती है। इसलिए हम ईटी वैक्सीन प्रॉपर तौर पर लगा देते हैं और ईटी बरसात से पहले पहले लगा दिए जाते हैं। तो दोस्तों मैं बताया हूँ ईटी वैक्सीन कैसे करते हैं और ईटी बीमारी का लक्षण भी क्या है, दोनों में बताया हूँ। फिर से मैं आपको क्लियर कर दूँ। ईटी बीमारी बकरी का पेट फूलना, आंतों में जहर होना, अफरा होना और इस बीमारी से बकरी चारा कम खाती है और बकरी मर जाती है। इसके लिए आप ईटी वैक्सीन सही समय पर कर रहे हैं तो बकरी कभी बीमार नहीं हो सकती है। जो बरसात में बीमारी होती है उससे रोकने के लिए आप ईटी वैक्सीन करना और ईटी बूस्टर करना बहुत ही ज़रूरी है। इसलिए दोस्तों इस पर ज़्यादा ध्यान दें और इस पर काम करें। और दूसरी बात यह है कि मैं आपसे बता दूं कि फिरोज़ आलम गोट फार्म 10 साल का एक्सपीरियंस वाला बुक हमने तैयार किया है। जो बीमारी है उस बीमारी को हमने सॉल्व किया है 10 सालों में और इसके ऊपर मैं किताब लिख रहा हूँ। बहुत ही जल्द आपके सामने किताब लेके मैं आने वाला हूँ। अगर किसी भी भाई को किताब की ज़रूरत है तो मेरे सारे नंबरों पर आप संपर्क कर सकते हैं, हम उन्हें पोस्ट कर देंगे। और किताब से आपको बहुत ही लाभ मिलेगा बकरी पालन के लिए। तो मेरे नंबर को देख लें, 75 639 पे कॉल करें या 91 023 34 639 पर आप कॉल करें और बुक का ऑर्डर दें, क्योंकि ये बुक बहुत ही महत्वपूर्ण है बकरी पालन के लिए। इस बुक को आप एक बार अवश्य देखें, मंगाएं और पढ़ें, इसे भरपूर लाभ उठाएं। बहुत ही जल्द इस किताब को हम लोगों ने लॉन्च करने की कोशिश की है और लॉन्च करने जा रहे हैं।
चल। जी दोस्तों, अगली बार मैं बहुत ही जल्द और बहुत ही अच्छा मैं एक और जानकारी लेके आऊँगा। एफएमडी खुर पक्का मुँह पक्का रोग बकरियों को होता है, इसके बारे में पूरी जानकारी मैं लेकर बहुत जल्द ही आ रहा हूँ। और सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।